इसके बीच में लगाना होता है जैक, ये ऐसे ये लग जाए। हाँ ठीक है, हाँ। इसमें यूज करता हूँ। अच्छा इसमें लगेगा ये गैप में। अच्छा एग्जैक्ट पोजीशन भी है इसकी। बस जब पता लगे ना फिक्स हो जाए, हाँ बस इसको इसमें घुसाना। सब में यही जगह पोजीशन हाँ, होती है। ये पोजीशन होती है। अच्छा उठाने की दोनों साइड होगा? नहीं, एक साइड से उठेगी। अच्छा नहीं, जैसे उस साइड टायर बदलना हो तो ऐसी जगह होगी ना? हाँ, आगे भी जगह होती है, आगे की भी जगह दिखा दूंगा आपको। ये तो गाड़ी आसानी से उड़ जाती है। तो हवा में आ जाए क्या? क्या हुआ? घुमा? नहीं, गर्म हो गया क्या? नहीं, उठ गया। उठा देता हूँ थोड़ा सा। अच्छा इसको निकालना है। ओह सॉरी, ये उसका वो ढीला हो गया लगता है। हाँ, हाइड्रोलिक। हाइड्रोलिक गया। ये लूज इस तरफ होता है, इस तरफ होता है। अपोजिट डायरेक्शन में होगा। यहाँ पे होगा ना? हाँ लूज यहाँ पे है ना? हाँ। नहीं हो रहा है, हो रहा है इस साइड होगा शायद, देखो राइट साइड होता है मोस्टली। हैं? टायर घूम रहा है क्या? हाँ ये बोल्ट भी टाइट हो रखी है इसकी। टायर घूम रहा है क्या? हाँ। ये क्या हो गया? गियर लगाना है क्या? नहीं, बात वो नहीं है, टायर भी घूम रहा है। ओए, कितना खड़ा होके चेंज करना पड़ रहा है। यहाँ पर ब्रेक दबा के रखा है मैंने। इस वजह से हुआ है। ब्रेक दबाने से हो रहा है। हाँ। नहीं। टायर भी खुद बाहर आ रहा है। नहीं, वो तो लूज हो गया ना। फिट हो रहा है क्या? वो थोड़ा बोले उसको, टायर को अंदर करो पूरी तरह से तो खुलेगा वो। ये भी दब रहा है। हाँ? दब रहा है। ये भी इसमें दवा का हवा कम है। हवा कम पर काम चल जाएगा। हाँ काम चल जाएगा, इसको ले जा सकते। दोनों रिपेयर करवा के रख देंगे। बिठाना है, होता है इसमें। फंसाना आसान है।
टायर तो गुडियर के दिए थे इसमें कंपनी के साथ। गुडियर के टायर थे इसमें तो। बढ़िया कंपनी है गुडियर। अच्छा किस्म इस साइड है ना। अभी तो सारे टूल आ गए हैं ना, खुद पे बना सकते हैं पंचर। हाँ। पंचर नहीं बना सकते हम, पर हाँ ये है कि टायर बदल देंगे। मैंने पहली बार जब सीखा था, जब मेरे पे पड़ी थी बीच रास्ते में, ऐसे ना चढ़ के एक बार टाइट कर लेते हैं। आराम से भाई लगेगा पाँव में, सरके नहीं देखो। हो गया टाइट। झटका उटका तो नहीं लगता निकालते समय? नहीं। अच्छा, नीचे वाला जो है बड़ा वाला वो नीचे रखना है, ऊपर फंसाना है। ये हो जाता है, पर ये मुझे नहीं पता कैसे करते हैं ये। अरे इसमें फंसाना है। अब इसको करो, घुमाओ। ऐसा और आसानी से होता है, मतलब ऐसे करके। हाँ अच्छा, नया ट्रिक में भी मैंने देख लिया। ये गाड़ी उठ रही है, बैठ रही है? उठ रही है। उठ रही है? हाँ उठ रही है। कम, अब उल्टा करो। इसमें कम मेहनत लगेगा नहीं, ये एंगल का फायदा लिया है। हवा तो इसमें भी कम है, पर चल जाएगा जाते तक चल जाएगा। मैं तो करूँ अभी जाके हवा भरवा लूँ।